हेलो व्यूवर्स, खुशामदीद। तो आज मुरजान चिकन क्रोकेट्स बना रही हैं और अफ्तारी में इसको बनाएं और बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है। तो चलिए, 1 किलो हमने ये मैश पोटैटोज़ लिए हैं, बॉइल्ड और मैश। 1/2 किलो जो है श्रेडेड चिकन लिया है, बॉइल्ड। इसको दोनों को अलग अलग बॉईल कर लें और फिर एक को मैश कर लें और दूसरे को श्रेड कर लें। अब इनमें हम स्पाइसेस डालेंगे, चिली फ्लेक्स, भुना कुटा हुआ ज़ीरा, खुश्क धनिया पाउडर, और ये 1-1 चम्मच लेना है, और हस्बे ज़रूरत नमक। उसके बाद आधी प्याज कटी हुई, हरी मिर्चें और हरा धनिया, इसको काट लें, बारीक चॉप कर लें और वो भी ऐड कर लें। साथ में 2-3 ब्रेड के स्लाइसेस, इनको भी आप ऐड कर लें, उनमें शामिल कर लें और इनको अच्छे से मिक्स कर लें ताकि ये सब कुछ जो है एक हो जाए। यहाँ पर क्रोकेट्स का जो मसाला है वो तैयार है। अब ये 3 चीज़ें, मैदा, ब्रेड क्रम्स और अंडे को पैंट लें और अब क्रोकेट्स की शक्ल इनको दे दें, इस तरह की शेप बना लें। सबसे पहले आपने मैदे में इस तरह कोट कर लेना है, फिर अंडे में कोट करना है। अंडे में कोट करने के बाद ब्रेड क्रम्स में आप इसको कोट कर लें। इसी तरह आप मज़ीद क्रोकेट्स को भी तैयार कर लें, उनकी कोटिंग कर लें। अब इनको जब आप कोट कर लें तो आप फ्राई करें, 1 बाय 1 जो है आप डीप फ्राई करें इसको, और याद रखें कि ये जले ना पाए। गैस जो है, आंच जो है वो तेज़ ना रखिए, हल्के आंच पर, यानी कि मीडियम आंच पर इसको पकाना है, हल्के आंच पर भी नहीं, क्योंकि हल्के आंच पर ये तेल जो है ज़्यादा जज़ब कर लेगा। मीडियम फ्राई करें।